तो गाइस अपनी हो रही है थ्रेसर मसूर की, चलते हैं आपको बताते हैं मसूर की थ्रेसर हो रही है। और अब अपना मैं ट्रैक्टर थ्रेसर चला रहा हूँ, वो अपना आई से ट्रैक्टर रखा हुआ है, तो जा हो रही मसूर की थ्रेसर। ये हीरो चाचा इंटरव्यू दे दो, तुम्हारा इंटरव्यू लियो क्या कहना राम राम।